हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बात करने जा रहे हैं कोडीन फॉस्फेट के ऊपर। तो जो कि खांसी की बहुत ही ज़बरदस्त दवाई है और लगभग लगभग ये इंडिया में बैन हो चुकी है, क्योंकि इसका इस्तेमाल दूसरे नंबर पर किया जाने वाला था, जैसे कि गलत चीज़ों में, जैसे कि कफ सिरप को एक नशे के तरीके में लेने लग गए लोग। तो इसके लिए इसको बैन करना पड़ा। तो ख़ासकर पंजाब में ये हाईली बैंड है। तो इसकी यूजेस की बात कर लेते हैं। तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त खांसी की दवा है, जो कि ज़ुकाम को भी कंट्रोल करती है। ज़्यादातर ये सिरप्स में आती है, लेकिन फॉरेन कंट्रीज़ में ये टैबलेट्स की फॉर्म में भी आती है। तो मेन चीज़ ये है कि इसको रिप्लेस कर दिया गया है डेक्सामेथासोन और अदर जो थे सब्सटेंस थे, उस सिंथेटिक जो चीज़ें थी उनसे। लेकिन ये जो है मेडिसिन ना, बहुत कारगर मेडिसिन है। इसके अब हम फ़ायदे देख लेते हैं। ये ओपियोड कैटेगरी में आती है कि ओपियोड जो ओपिएट जो कि अफीम से डिलीवर होते हैं उनमें से आती है ये। तो फ़ायदा तो सीधा सीधा ही है कि ये जुकाम हो गया, खांसी हो गई, सर दर्द हो गया, उसके लिए बहुत ज़बरदस्त दवाई है। कोडीन फॉस्फेट बहुत ही मानी मेडिसिन है। तो ये जब अंदर से जो है रेशा होता है, जो सर्दी में खांसी आती है बहुत ज़्यादा, और जिन लोगों को बहुत प्रॉब्लम होती है, जो कि एलर्जिकल प्रॉब्लम्स होती हैं, उनके लिए तो ये बहुत बेस्ट है। साइड इफ़ेक्ट इसके अगर ज़्यादा डोज ली जाए तो नशा, डिजीनेस, ड्राउजीनेस हो सकती है और कब्ज़ की समस्या आ सकती है। वैसे लॉन्ग टर्म ये इसको लेना नहीं चाहिए। और ये अभी कोरेक्स डीएक्स की फॉर्म में ज़्यादा मशहूर है, जो कि डेक्सामेथासोन में शामिल है। आज की इम्पोर्टेंट टिप, जिनको बहुत ज़्यादा ज़ुकाम रहता है, एलर्जिकल ज़ुकाम रहता है, उनके लिए सबसे बेटर टिप ये है कि कोडीन फॉस्फेट सिरप या फिर डेक्सामेथासोन सिरप फाइज़र कंपनी में जो आता है उनको लें, साथ में मोंटेर एलसी का कॉम्बिनेशन लें। तो ये बेस्ट है आपके लिए। ना आपको ज़ुकाम रहेगा, ना आपको सर्दी रहेगी। बाकी अगर ज़्यादा आपको दिक्कत आ रही तो डॉक्टर से बात कर सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में पूरी जानकारी जो इसकी इतनी ही है, तो इसको ज़्यादा ना लिया जाए, क्योंकि फिर ये सब्सटेंस जो कि ओपियोड का नशा है जो उसका काम करती है। तो सब्सक्राइब करें चैनल को और नोटिफिकेशन